ये मार्क लगा हुआ है, आप देख सकते हो फुल टॉप पोजीशन पे। हमें ये बिंदी को फुल टॉप पोजीशन पे लेना है, उसके बाद हमें फिर केम को इंसर्ट करना है जो कि केम में मार्क लगा हुआ होगा। तो आप देख सकते हो यहाँ से ये बिंदी ये दिखी, और दिखने के बाद ये हमने केम को इंसर्ट किया। इंसर्ट बहुत ही आसानी से इंसर्ट हो जाती है, इसमें कुछ भी ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करना होता। ये देख सकते हो ये मेरी केम बड़े आसानी के साथ इंसर्ट हो गई। तो कभी भी आप टाइमिंग मिलाते हो तो फुल पिस्टन टॉप पोजीशन पे लेने के बाद ही टाइमिंग मिलाएं। इस प्रोसेस को अगर कंप्लीट फिटिंग करते हो इस तरीके से तो आपकी कभी भी